दोस्तों, साउंड इफ़ेक्ट्स वो एलिमेंट है जिसके बगैर वीडियो अधूरी है। इसको कैसे डाउनलोड करके फ्री में यूज़ कर सकते हैं, जानते हैं आज की इस वीडियो में। तो इसके लिए आप लोगों ने यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी के सेक्शन को ओपन करना है एंड यहाँ साउंड इफ़ेक्ट्स पे आप लोगों ने टैप करना है। अब जैसे ही आप लोग साउंड इफ़ेक्ट्स पे टैप करेंगे, यहाँ पर आपने अपना रिक्वायर साउंड इफ़ेक्ट्स का जो टाइटल है या कीवर्ड है वो टाइप कर देना है एंड उसके बाद यहाँ आपने प्ले करना है एंड जो आपको मुनासिब लगे आपने डाउनलोड पे टैप करना है। जैसे ही आप टैप करेंगे आपका सिंपली डाउनलोड हो चुका है, बगैर कॉपीराइट के आप इसको यूज़ कर सकते हैं। सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।